राम राम सभी ड्राइवर भैया ने। तो ड्राइवर भैया वो एक नयो ही पानो आयो है टायर खोलने के लिए। यानी वो आपने कहना मतलब थोड़ो भारी पड़े, महंगो भी पड़े, लेकिन केड़ा ही यानी कितना ही नट टाइट हुए मशीन बे ई पाने खुल जावे तो सभी मोटर मालिक गाड़ी वाला भाई अब आ रहे टायर पंचर वाला के भी यूनियन बन गई तो वो पानो ले आजो। और कितना ही भयंकर टाइट नट है इन खोल देवा, क्योंकि इतनी महंगाई बढ़ गई है। अभी टायर खोला ही फिटेंगे 300 रुपया है। बहुत ही बुरा हाल है गाड़ी लेने का। धन्यवाद।